दोस्तों, अगर जो ऐसी खांसी आपको हो गई हो तो उसको ठीक करने का मैं घरेलू इलाज आपको बता रहा हूँ। दोस्तों, आप जो हैं अदरक ले लें, अदरक को पीस लें अच्छे से। जब बारीक पीस जाए तो उसमें जो है 1 चम्मच शहद डाल लें। शहद को मिक्स करके उसे ऐसे चाट लें, और जब चाटोगे तो ऐसी खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। अगर जो आपको भी ऐसी खांसी हो, या किसी को भी, किसी बच्चे को भी ले सकते हैं इसे, बूढ़े को भी, बुज़ुर्गों को भी और महिलाओं को भी। ये कोई नुकसान देने वाला नुस्खा नहीं है। आप इसे करें तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे।